हेलो गाइज, ये आप देख रहे हैं सबमर्सिबल का रोटर है। इसका बुशिंग हो रहा है। अब ये अंदर से क्या है, सिकुड़ जाते हैं। जब ये बैठते हैं ना हाउजिंग में, तब अंदर से सिकुड़ जाते हैं। इसके अंदर से गोली निकलती है, वो आपको वीडियो में दिखाई जाएगी कैसे निकलती है। उसका एक्चुअल नाप हो जाता है। फिर आगे देखो आप वीडियो में।